कुछ ऐसा है नज़ारा। उधर भी जाएंगे, सुंदर है, पार्क जैसा बना हुआ है। और देखिए पूरा पार्क जैसा बनाया है, नज़ारा तो बहुत ही खूबसूरत है। और दोनों दोस्त वहाँ पे जाकर पार्किंग किया हुआ है, रखा हुआ है। वो देखिए हाथी का वो सिंबल बना के बहुत सुंदर किया है, डेवलपमेंट किया है इधर। तो आज हम लोग जाएंगे शिलभाटा वाटरफॉल्स पे डायरेक्ट जाएंगे हम लोग। तो आज मेरा साथ है मेरा नालायक दोस्त, ये देखिए सत्यम। तो चलिए चलते हैं आज एक सफ़र पे और एक सफ़र पे और एक राइड पे। तो आप जाते जाते आप लोग देखिएगा क्या। तो हम लोग ऑलमोस्ट होजाई से निकल गए। होजाई से 84 किलोमीटर है। तो होजाई से 84 किलोमीटर है। तो यहाँ से आकाशगंगा होके बाद में जाना पड़ेगा। आकाशगंगा बाद में डॉकमोका, बाद में बकोलिया, बाद में वहाँ से बकोलिया से 14 किलोमीटर है। तो चलिए चलते। कल का दिन बहुत ही बिजी था। कल लंका गए थे बाद में, और कुछ टाइम नहीं मिला कुछ कहीं जाने पे। तो हम लोग कभी आकाशगंगा रोड पे घुसेंगे तो ये हम लोग को लेफ़्ट लेना पड़ेगा और उस साइड से जाता है डबोका, और सीधा जाने से आप लोगों को नगाँव मिलेगा। तो हम लोग अभी जा रहे हैं आकाशगंगा रोड होके, बाद में हम लोग जाएंगे। तो चलिए चलते जाते हैं। देखिएगा यहाँ से कितना सुंदर रोड है, बहुत सुंदर लगता है मुझे। वन ऑफ माई फेवरेट रोड्स। इस जगह पे आने से मुझे अच्छा फील होता है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। यहाँ से जाना है, यहाँ आकाशगंगा गेट है। तो हम लोग आकाशगंगा नहीं घुसेंगे आज जाएंगे सीधा सीधा बकोलिया। बहुत जगह निकल के मन कर गया। कितना दिन पहले हम लोग कंठीलंगसो आए थे, और कंठीलंगसो का वाटरफॉल्स बहुत ही अच्छा है। मतलब कुछ अलग ही नज़ारा है, और मतलब रास्ता भी थोड़ा बहुत अलग है, अच्छा लगता है उधर जाके। तो आज तो हम लोग कंठीलंगसो भी नहीं जाएंगे, आकाशगंगा भी नहीं जाएंगे, हम लोग जाएंगे और शिलभाटा वाटरफॉल्स पे। और हम लोग को बकोलिया होके जाना पड़ेगा, जो कि हम जा रहे हैं। तो आप लोग साथ बने रहिए और देखते रहिए पूरा वीडियो। आज कुछ अलग दिखाने वाला है, और वो सिलोनी से कनेक्ट भी होता है। चलिए। तो हम लोग अभी निकल रहे हैं बकोलिया में, थोड़ा सा रुका था। तो बकोलिया से हम लोग जा रहे हैं अभी शिलभाटा में, और सामने ही है, ज़्यादा दूर नहीं है। ये देखिए, ये है बकोलिया का मार्केट। बेसिकली ये सब दुकान ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। कार्बियांगलोंग में ये सब ज़्यादा मिलता है, और मेघालय साइड में मिलता है। बहुत अच्छा लगता है ये पहाड़ों के हिली एरिया का बीच पे जो ये दुकान रहता है।
देख सकते चारों तरफ जंगल जंगल है। और यहाँ है सिलवटा, तो जाते हैं इधर। वो देखिए, और मेरे साथ जा रहे हो दोस्त लोग, भाई हैं। चलिए आज कुछ अलग दिखाते हैं आप लोग। पानी का बहुत आवाज़ आ रहा है ब्रिज, और बहुत ही सुंदर है। गाड़ी ऊपर में आप पार्क कर सकते हैं। हम लोग से 160 लिया है, 2 बाइक था। मस्त नज़ारा है। वो देखिए पानी का स्रोत, मतलब यहाँ पर कुछ अलग फील्स है, बहुत सुंदर जगह है। ये सिरोनी का साथ कनेक्ट होता है, बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा। उधर व्यू बहुत सुंदर है, आप लोग को दिखाएंगे। जंगल और सुंदर है, मेंटेनेंस बहुत अच्छा किया है। और यहाँ पे कोई भी नेटवर्क नहीं मिलता है। तुम कुछ बोल रहे हैं, तुमको कैसा लगा? बहुत बढ़िया। और पिकनिक स्पॉट के लिए बहुत अच्छा जगह है, आप लोग ज़रूर आइएगा। हम लोग जा रहे हैं, बहुत अच्छा लगा, थोड़ा सा हम चिल किया है तो हम लोग निकल रहे हैं। बहुत अच्छा प्लेस था, तो घर में जाके एडिट करेंगे और फिर छोड़ देंगे। ये है, चलिए। और प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट कर देना। ये है, बहुत अच्छा सा मेंटेनेंस किया है, बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आके।